Hello kids. Welcome to PS classes. Our objective is to create love for education. Let's begin with the video. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है सभी बच्चों का मेरे चैनल पे। मेरा नाम है पिंकी सिंगल और मैं हूँ एक मदर टीचर। और जो आज पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं उन सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप ढूंढ रहे हैं फोनिक्स साउंड, ढूंढ रहे हैं हमारे अल्फाबेट्स के और हमारे वॉवल्स के, तो आप सही जगह पे हैं। आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके सभी अल्फाबेट्स के साउंड को आप चेक कर सकते हैं। अभी हम अपने वॉवल्स के शॉर्ट साउंड हम कर चुके हैं, लॉन्ग साउंड हम कर रहे हैं और आज हम करने वाले हैं हमारे वॉवल आई का लॉन्ग साउंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। और सभी पिछली वीडियोस में आपको मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि हमारा जो जितने भी हमारे वॉवल्स होते हैं जब वो ओपन होते हैं तो वो हमें अपनी लॉन्ग साउंड देते हैं। कौन सी साउंड देते हैं बेटा? लॉन्ग साउंड देते हैं, जैसे कि आई ना बेटा। और जब हमने लॉन्ग साउंड किया था ए का, ई का, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि जब भी वो ओपन होगा तो अपनी लॉन्ग साउंड देगा। ठीक है बेटा। और इसमें सेकंड में क्या है? VCE वॉवल कॉन्सोनेंट ई, या हम क्या बोलते हैं उसको? हमारा मैजिकल ई। यस, तब भी हमारा जो वॉवल होता है वो क्या करता है? अपनी लॉन्ग साउंड देता है। फाइन। उसके बाद आया हमारा आई और ई, जो हमारे ई में भी था। फाइन। आई और ई मिलके भी आई का लॉन्ग साउंड देते हैं। उससे रिलेटेड वर्ड्स करेंगे बेटा। IND, जो ये कॉम्बिनेशन है IND का बेटा, जो ये IND का कॉम्बिनेशन है, इसमें जो आई है वो अपनी लॉन्ग साउंड देता है। ठीक है, इनके भी रिलेटेड वर्ड करेंगे, इससे रिलेटेड भी। उसके बाद है ILD। ओके, ILD, इसमें भी बेटा जो हमारा आई है वो अपनी लॉन्ग साउंड देता है। ठीक है, इससे रिलेटेड वर्ड्स करेंगे जिसमें हमें ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आई हमको कौन सी साउंड दे रहा है। उसके बाद IGH। ओके, IGH, ये कॉम्बिनेशन भी बेटा हमको आई का लॉन्ग साउंड देता है। फाइन। उसके बाद है Y भी हमें आई का लॉन्ग साउंड देता है। कब देता है बेटा? इसे अगर आप ज्यादा डिटेल में इसको समझना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके Y का वीडियो सर्च करिए। उसमें मैंने आपको बताया है कि Y जब इनिशियल होता है तो कौन सी साउंड देता है, लास्ट में है तो क्या है, मिडिल में है तो क्या है। तो वहां इसका Y का लॉन्ग आई का जो साउंड है, जो Y देता है हमको, वो आपको वहां मिल जाएगा। वहां और ज्यादा डिटेल्स में मैंने आपको समझाया बेटा। यहाँ पे भी मैं आपको बताऊंगी कि कौन से वर्ड्स हैं जिसमें Y हमको लॉन्ग आई की साउंड देता है। फाइन। उसके बाद है Y-E, या फिर इसको हम जो हमारा VCE है वॉवल कॉन्सोनेंट ई, ये बेटा वही कॉन्सेप्ट है, बट जब जब हमारा Y भी इस फॉर्म में होता है, VCE फॉर्म में अगर Y होता है तब भी वो हमको अपना लॉन्ग साउंड देता है। एक्चुअली ये इसी का सेकेंड पार्ट है। VCE में हम लेते हैं आई तो वो लॉन्ग साउंड देगा, बट जब Y भी इस फॉर्म में होगा, VCE फॉर्म में होगा, तो भी वो हमको आई का लॉन्ग साउंड देगा। ठीक है बेटा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ओपन वॉवल। ओपन वॉवल, तो यहाँ मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं बेटा, जो देखने में तो लग रहा है आपको ये पूरा वर्ड है, बट इसमें हमारा जो आई है वो क्लोज, हमें लग रहा है कि वो क्लोज है तो वो शॉर्ट साउंड देगा। ऐसा नहीं है बेटा। सिलेबल डिवीजन जब हम करते हैं तो ये हमारे ओपन हो जाते हैं और वो हमें अपना लॉन्ग साउंड देते हैं। ठीक है बेटा, तो चलिए सबसे पहले आई। देखिए इसके आगे कुछ नहीं है, ये ओपन है तो ये आई एम अ टीचर, आई एम अ टीचर। फाइन। तो ये वो आई हो गया। हाय, हाय, फाइन, हाय। तो इसमें भी आई जो है वो अपना ओपन है तो अपनी लॉन्ग साउंड दे रहा है। ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टाइनी। ठीक है, टाइनी आई का साउंड दे रहा है। आई जब सिलेबल डिवीजन करेंगे बेटा इसमें तो ये टीनी नहीं पढ़ेंगे, इसको टिनी नहीं पढ़ेंगे बेटा, ये होगा टाइनी। सिलेबल डिवीजन में ये दो हमारे वॉवल्स हो गए और इसको डिवीजन करते हैं तो ये वर्ड किसको जाएगा? वाई को या आई को? ऑलरेडी मैंने आपको सिखाया, इसको हम सेकंड वाले को देते हैं। हमारी फर्स्ट प्रेफरेंस होती है कि हम सबसे पहले उसे सेकंड वाले को देते हैं। तो अब ये हमारा ओपन हो गया। ठीक है, तो अब क्या पढ़ेंगे? टाइनी। फाइन।
इसी तरह से हमारा बनेगा शाइनी, ठीक है, शाइनी, शाइनी। और इसमें भी हमारा ये सिलेबल डिवीजन रहेगा, तो साइलेंट, ओके, साइलेंट, फाइन। अब देखिए फाइनल, आई यहाँ फिनल नहीं है, ओके, शॉर्ट साउंड नहीं है, लॉन्ग साउंड है, फाइनल। अगेन देखिए दो वॉवल्स हैं, वॉवल डिवीजन करते हैं, तो हमारा ये एन किसको देंगे, लास्ट सेकंड वाले वॉवल को देंगे, तो ये ए को चला जाएगा, तो आई ओपन हो जाएगा, तो फाइनल, इसलिए इसको पढ़ते हैं फाइनल। आइटम, फाइन। इसमें भी देखिए हमारा आई ओपन हो जाएगा, तो आइटम, तो यहाँ आई की लॉन्ग साउंड देगा। यहाँ पे देखिए आई सी, अगेन ये दो हो गए, सिलेबल डिवीजन करेंगे तो कैसे हो जाएगा, आई सी, फाइन। उसके बाद है हमारा आइडिया, ओके बेटा, ये थोड़ा ट्रिकी वर्ड है, यहाँ पे ये वॉवल्स का जो कॉम्बिनेशन तो है, बट वो यहाँ लॉन्ग साउंड ऑफ ई या ए नहीं दे रहा है, इसमें आई डी आ, तो इसमें ये हमें अपनी लॉन्ग साउंड दे रहा है, आई की लॉन्ग साउंड, तो आइडिया, ओके। उसके बाद यहाँ स्पाइडर, डर, देखिए यहाँ पे ये आर कंट्रोल का कॉम्बिनेशन है, और यहाँ पे ये आई है, तो ये डी किसको देंगे, सेकेंड वाले को, फाइन। जो आर कंट्रोल का कॉम्बिनेशन होता है, सिलेबल रूल्स में हम उनको ब्रेक नहीं करते, उनको एक ही मानते हैं, तो ये एक इधर और एक इधर, तो बीच में डिवीजन करेंगे तो डी जाएगा उसके पास, और आई हो जाएगा हमारा ओपन, तो क्या पढ़ेंगे, स्पाइडर, फाइन, स्पाइडर, ओके। अब ये वर्ड पढ़ते हैं बेटा, कैसे पढ़ेंगे, ये देखिए ये ओ और ये आई डिवीजन करेंगे, तो आयरन नहीं, नो, यहाँ पे देखिए ओ के बाद क्या है, एन है, जब ओ के बाद एन होता है, तो जो हमारा ओ का साउंड है वो अ हो जाता है, अ, तो ये आयरन, इट्स नॉट आयरन या इट्स नॉट आयरन, ओके। तो वर्ड क्या है, आयरन, फाइन। इस तरह से ये भी हमारा थोड़ा सा ट्रिकी वर्ड है, हम इसमें ये कह सकते हैं कि इसमें हमारा जो ओ है वो साइलेंट है, फाइन। अगेन अगर डिवीजन करेंगे तो आई हमारा अकेला हो जाएगा, तो आइडल, ओके, इसमें ओ का साउंड नहीं है, आइडल, ओके। आइवरी, अगेन बेटा यहाँ पे डिवीजन करेंगे, देखिए ओ आर और ये आई, तो डिवीजन करेंगे, वी उधर चला जाएगा, आइवरी, ओके। तो बेटा इस तरह से जब वर्ड्स में हमारा जो वॉवल्स होते हैं, जब वो ओपन हो जाते हैं, तो वो अपनी लॉन्ग साउंड देते हैं, ठीक है। तो यहाँ इसको स्पीडर नहीं पढ़ेंगे, स्पाइडर पढ़ेंगे, शॉर्ट साउंड नहीं पढ़ेंगे, लॉन्ग साउंड। जैसे यहीं पे मैंने आपको बताया था, ये क्या पढ़ेंगे, फिनल, फिन पढ़ते ना, फिन, तो फिनल नहीं होगा, फाइनल होगा, ओके। क्योंकि बेटा मैंने देखा है बच्चे इस तरह से पढ़ते हैं, वो ऐसा वर्ड ढूंढते हैं जो उन्होंने पहले पढ़ा हुआ होता है, ठीक है। जैसे फिन बच्चों ने पढ़ा होता है, फिन, बिन, टिन, तो जब ये वर्ड नया उनके लिए होता है तो वो कैसे पढ़ते हैं, फिनल नहीं, ये फिनल नहीं पढ़ेंगे, फाइनल, ओके। और जैसे ये है, ये वर्ड भी जैसे बच्चे सीनियर केजी में पढ़ते हैं, टिन, तो क्या पढ़ते हैं, टीनी नहीं पढ़ेंगे बेटा, टाइनी, इसी तरह शाइनी, साइलेंट। तो ये वो वर्ड्स है बेटा जिनमें हमारा जो आई है वो ओपन है और अपनी लॉन्ग साउंड दे रहा है। अब हम देखेंगे VCE वर्ड्स। VCE वर्ड्स मीन्स वॉवल कॉन्सोनेंट ई, यानी हमारा मैजिकल ई। तो वो क्या करता है, हमारे वॉवल्स के साउंड को शॉर्ट से लॉन्ग करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो इसको बेटा मैंने 2 पार्ट्स में डिवाइड किया है, I-E और Y-E। वाई क्योंकि यहाँ पे जो हमारा Y जब मिडिल में होता है, कहीं बीच में होता है ना बेटा, तो वो I की तरह रिएक्ट करता है, ठीक है। तो अगेन मैं आपसे वही कहूंगी बेटा, अगर आपको और डिटेल में Y के
रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप नीचे प्लेलिस्ट में जाइए, फाइन, मैं आपको वहां पे लिंक दे दूंगी, ठीक है। आप जाके वाई का वीडियो चेक करिए तो आपको पता चलेगा कि वाई आई की तरह कैसे रिएक्ट कर रहा है, ठीक है बेटा। तो वहां पे आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं वॉवल और बीच में कॉन्सोनेंट और ई, VCE। तो इसमें हमारा VCE में सबसे पहले वर्ड हमने क्या लिया, ब, आई, क। आई क्यों पढ़ा, क्योंकि लास्ट में ई है, ठीक है बेटा। बहुत इजी है, मैं ऑलरेडी आपको सिखा चुकी हूँ। चलिए एक बार एक रिवीजन कर लेते हैं। जैसे ब, ई, ट क्या होता है, बिट, बिट, ब, ई, ट, बिट। और ई लगा देंगे तो क्या हो जाता है, बाइट, फाइन। इसी तरह से हमारे VCE वर्ड्स होते हैं। तो ये ई क्या करता है, हमारे आई को पावर देगा, वो शॉर्ट से लॉन्ग साउंड देगा। तो अब ये क्या बोलेगा, पहले ये था बिट, अब हो जाएगा बाइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा फ, आई, व, फाइव, फाइव। यहाँ आई क्यों पढ़ा, क्योंकि लास्ट में ई है, इसलिए इसको हमने आई पढ़ा। फिव, फिव नहीं पढ़ा, फाइव, फाइव, ओके। इसी तरह से ट, आई, टाइम, आई, आई का लॉन्ग साउंड, टाइम, फाइन, फाइन, ओके। फ, आई, फाइन। तो देखिए यहाँ पे हमारे ई का कोई भी साउंड नहीं है, फाइन, ई का साउंड नहीं है, बट ई ने पावर दी हमारे वॉवल्स को ताकि वो अपना लॉन्ग साउंड बोल सके, ठीक है। इसलिए हमारा ई यहाँ पे साइलेंट है। और वैसे ही बेटा जैसे मैंने आपको सिखा चुकी हूँ, हैट, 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 और ई लगाने से क्या हो जाएगा, हेट, हेट, कट, कट, और ई लगाने से क्या हो जाएगा, क्यूट, क्यूट, ठीक है। अच्छा ये हो गया हमारा कि हमारे VCE वर्ड्स कैसे बनते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा किस तरह से जो Y है वो I की तरह ही रिएक्ट करता है, ठीक है। देखिए एक वर्ड मैं आपको बताती हूँ, मिथ, ठीक है, मिथ, ओके। इसमें देखिए जो Y है वो दो कॉन्सोनेंट के बीच में क्लोज है, क्लोज है। तो ये हमारा बना CVC वर्ड। तो इसमें CVC वर्ड्स में वॉवल्स अपना कौन सा साउंड देते हैं, शब्द साउंड, शब्द साउंड, फाइन। एक और वर्ड ले लेते हैं, फाइन, ओके। तो देखिए यहाँ पे जो Y है वो किस तरह से रिएक्ट कर रहा है, आई का साउंड, आई का शॉर्ट साउंड, फाइन, आई का शॉर्ट साउंड। जैसे म, ई, थ, मिथ। अगर यहाँ आई लगाते तो हम क्या पढ़ते हैं, ई, मिथ, मिथ, ओके। और यहाँ पे ज, ई, जिम, है ना, ज, ई, जिम। तो देखिए इन वर्ड्स में जो Y है वो आई की तरह रिएक्ट करता है, बस हम लिखते Y है बट रीडिंग करने में जैसे आई को रीड करते हैं वैसे ही हम Y को रीड करते हैं। तो जिस तरह से हमने यहाँ आई को रीड करा उसी तरह से हम यहाँ Y को रीड करेंगे। देखिए ये इसको पावर देगा तो अब इसकी जैसे यहाँ पे शॉर्ट साउंड थी, अब यहाँ क्या हो जाएगी, लॉन्ग साउंड। तो टाइप, ओके, तो आई, यहाँ आई का लॉन्ग साउंड है, टाइप, ठीक है। स्टाइल, स्टाइल, आई का लॉन्ग साउंड, स्टाइल, स्टाइल, फाइन। देखिए राइम, ई का देखिए साउंड नहीं है यहाँ पे भी, ओके, ई का साउंड नहीं है, बट वाई का जो वाई जो है वो आई की लॉन्ग साउंड की तरह रिएक्ट कर रहा है। इसको हम मतलब आप यूं रखिए कि आई है, ठीक है। अगर यहाँ पे आई होता तो हम उसको कैसे पढ़ते, राइम, राइम। यहाँ आई होता तो कैसे पढ़ते, स्टाइल। यहाँ होता तो टाइप। बस लिखने में वाई है बट पढ़ना उसको आई की तरह है, ठीक है बेटा। तो ये हो गया हमारा कि आई अपना लॉन्ग साउंड कब कब देता है, एक जब वो ओपन होता है तो अपनी लॉन्ग साउंड देता है, सेकेंड जब वो VCE फॉर्म में होता है, वॉवल कॉन्सोनेंट ई की फॉर्म में होता है तो वो अपना लॉन्ग साउंड देता है।
ठीक है बेटा, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे हमारे ये बचे हुए वर्ड्स, ये जो कॉम्बिनेशंस हैं जिनमें वो हमारा आई होता है वो अपनी लॉन्ग साउंड कैसे देता है हम वो देखेंगे, या इन जो कॉम्बिनेशन है ये मिलके हमारा आई का लॉन्ग साउंड देता है, इसे रिलेटेड वर्ड्स करेंगे बेटा। तब तक आप इन वर्ड्स को अच्छे से रीड करिए, लिखने की प्रैक्टिस करिए बेटा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।